बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं बनाने लगी हूँ सुबह का नाश्ता जिसमें हम बनाएंगे फ्रेंच टोस्ट। चलें, लेट्स स्टार्ट टू मेक फ्रेंच टोस्ट। टोस्ट के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो ये है: डबल रोटी, 2 पीस, 2 अंडे, शुगर और दूध। पैन के नीचे हमने आग को जला दिया है। फर्स्ट घी गर्म करते हैं और साथ ही हमारी साथ चाय बन रही है। जी, अंडों को तोड़ लिया। अब इसमें चीनी को ऐड करते हैं। चीनी को ऐड कर लिया। अब इसको मिक्स करके थोड़ा सा दूध मिक्स करते हैं इसमें। जब तक दूसरी जगह हमारी चाय बन रही है, जी दोस्तों, फ्रेंच टोस्ट के साथ साथ हमारी चाय भी तैयार हो रही है। क्योंकि सुबह का नाश्ता है इसलिए चाय तो ज़रूरी है ना। पैन में घी गर्म हो चुका है और साथ में अब हम टोस्ट को इसमें डालते हैं। फ्रेंच टोस्ट डाल दिया है। ये एक साइड से ब्राउन हो गया, हमें इसको पलटे अभी। इसी तरह हम दूसरे को भी फ्राई कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। एक हमारा तैयार हो चुके और दूसरा हमारा तैयार हो गया। ये तैयार हो चुके, इसको निकाल लेते हैं। हमारी चाय भी तैयार हो रही है। मिक्स चाय है। देखिए कितना खूबसूरत कलर निकला इसका। अब ये तैयार हो चुकी है। ब्रेकफास्ट रेडी है। फ्रेंच टोस्ट सो ब्यूटीफुल। बेस्ट ब्रेकफास्ट।